सांग मैंने लुकटी आसिक झील मान को ड्रेस देला से समय से कहला कि तुम जल्दी ड्रेस गुड़ा पिंधिकी आसी जाओ तापर तुम इंटरव्यू हम कि प्रथम झीटी कहला कि सारे कपड़ा गुड़ा तो छोट अच्छी मुझे गुड़ाक पिंधि से लुकटी कहला कि तुम जब कंफर्टेबल ना तुम इच्छा तुम पिंधि पार न पिंधि पार से समय से कहला कि तुम उपर डिपेंड करे तुम पिंधब ना ना से समय से द्वितीय झीटी हसिला सांग मैंने से समय से लुकटी कहला कि मोर मित्र भी टाइम है तुम जल्दी पिंधिक आस सेठार से लुकटी चलीगला से समय से द्वितीय झीटी ड्रेस चेंज करने जाऊला तो से प्रथम झीटी अटकाइला से कहला कि तुम कहीं ड्रेस गुड़ा चेंज कर समय से द्वितीय झीटी कहला कि तू बोधे गाँव आसीचु से किसी बुझी पानु से कहला कि तोते जी कहुई तू से कर ना से समय से कहला कि मुझे जाऊँ मो ड्रेस चेंज करी तू मत कहीं अटकाचु से समय से कहला कि सबकि इम्प्रेस करने पड़ो सांग मैंने आगू से झीटी सह कौन हम भिडियोटी देखा तुम आज सतरे महादेव भक्त हो भिडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब कर कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव लिखिक निश्चय सेंड कर सांग मैंने से लुकटी कौन कंपानी मालिक से समय से कहला कि तुम आसीगल रेडी हो से द्वितीय झीटी कहला कि तुम ड्रेस टी कहीं पिंधिल से समय से कहला कि सार आपको इम्प्रेस करने मुझे सबकि करी से समय से मालिकटी कहला कि तुमर ये कौन अधिकार ना कहीं तुम हो जड़े लुभी लुक से तुम चली जाओ से महिला बाहर कला प्रथम झीटी को जब देला से।